आपने ये येमत ये अकलमंदी कहाँ से सीखी तो उन्होंने फरमाया बेवकूफों से जाहिलों से कि जी वो कैसे कि जो काम वो करते हैं मैं नहीं करता तो मैं अकलमंद बन गई उसका उलट किया ना तो मैं अक्लमंदों में शुमार होना शुरू हो गया। तो आप भी देखें कि हमें कदम कदम पर नबी पाक वसल्लम ने रहनुमाई फरमाई है हमें कद्दू नहीं अच्छा लगता पिजा बहुत पसंद है बर्गर गोल गोलगप्पे मुंह के रसूल नहीं है पाक के पेट पे तो पत्थर बंधे रहते थे उनके तो घर में कई कई दिन चूल्हा नहीं चलता था इस सुन्नत रसूल पर कभी अमल किया कई यार मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है सात दिन मेरे घर चूल्हा नहीं चलेगा तो ये सिर्फ बातें किताबों में लिखी हुई है ना अल्लाह कहने के लिए मौलवियों के बताने के लिए कि वो कहें जी, कि ऐसे होता था हजूर के घर में और हम सब कहें सुबहान सुबह तो उनका तर्ज अमल होता है प्रैक्टिकल करने के लिए उनके नक्शे कदम पे चलने के लिए तो ये है कि आस्ता आहिस् समझे नबी की किताबें पढ़ी हजूर के हजारों वाक्यात हैं जिंदगी के आप बच्चों को सलाम करने में पहल करते थे हम कहते हैं कि नहीं बच्चे हमें सलाम करें क्योंकि हम बड़े हैं। हम क्या बन गए बड़े, बड़े।, बड़े दो जहां के ताजदार से बड़ा कोई है अल्लाह के महबूब से बड़ा है कोई इमाम जो है वो करें पहल सलाम में और हम कहें कि हमारी अना का सरिया हमारी गर्दन में तो ये है वो तर्ज अमल जो हजूर ने प्रैक्टिकल करके दिखाया तिरसठ साल इस दुनिया में रहे चालीस साल के बाद एलाना फरमाया जिनकी हम नाते पढ़ रहे हैं वो करते क्या रहे तिरसठ साल एक मिशन के तहत जिंदगी गुजार कर गए उसे कहते हैं मिशन मोहम्मदिया दीन मोहम्मदी जो है ये सिर्फ बातों का नाम नहीं है ये प्रैक्टिकल एक पूरा सिलेबस है जो हजू पाक हमें देकर गए हैं हजारों हदीसे है बुखारी शरीफ मुस्लिम तिरमजीब ने सुन्न नसाई सुन्न अबूदाऊ शरीफ ये सारी कुतबे हादिस मुबारक जो है इसमें बड़ी अच्छी अच्छी बातें लिखी हुई हैं कुरान मजीद में बड़ी अच्छी बातें हैं लेकिन अगर इस पर अमल दरामद नहीं हम करेंगे अमल पैरा नहीं होंगे तो ये महज बातें ही रहेंगी ये किताबों में लिखी हुई बातें ही रह जाएंगी कुरान में है या हदीस में है जब तक इस पर अमल नहीं करेंगे तो कोई रंग नहीं आएगा जिंदगी जिंदगी आमद बराए बंदगी और जिंदगी बे बेबंदगी शरीफ जो है उससे हजूर पा को मोहब्बत थी हमें तो वजह उसकी क्या है हमें मिजाज महबूब का पता नहीं अभी कि हम हमारे महबूब का मिजाज क्या है उनकी पसंद नापसंद क्या है हजूर ने फरमाया कलोन जी खाया करो हम खाते फरमाया इसमें हर मर्ज के लिए शिफा है सवाए मौत के हम कहते हैं नहीं यारसूल हमें तो डॉक्टरों पर यकीन है आप पर नहीं प्रैक्टिकल हमारी लाइफ ये कह रही है जुबानी नहीं हम कहते जुबानी तो माशक है अमली तौर पर हम कहते हैं टेस्ट कराओ रिपोर्ट कराओ ई सी कराओ अल्ट्रासाउंड फल फला डॉक्टर नहीं लिख दिया रिपोर्टें ले जाओ इसको लाहौर उठा के और रसूल अल्लाह ने मुफ्त का आपका तरीका बताया हुआ है मौत से बचने का उसकी तरफ रजू ही नहीं करते करना क्या है सिर्फ हरकत ही करनी है वो तो दो पैसे की चीज जो है उसके ऊपर हमें यकीन नहीं है कि इतनी बड़ी हस्ती ने ये बात फरमाई है जो से बायस तकलीकना जो तबीब ए आजम है ये सारे जहान के डॉक्टरों को हकीमों को तबीबों को इकट्ठा कर लें तो हजूर के पैरों की मट्टी के बराबर नहीं हो सकती तो वो जात फरमा रही है फरमाया जैतून खाया करो और जैतून जिसम पर लगाया करो वत्ती ने बस जैतून बतूर सीरी ने बहाजर बला दिल अमीन कुरान पाक में अल्लाह कसम खा रहा है मुझे कसम है अंजीर की और जैतून की कौन कसम खा रहा है अल्लाह अल्लाह को कसमें खाने की क्या जरूरत है इसलिए अल्लाह को पता है कि ये कौम बगैर कसम के यकीन ही नहीं करती Allah. Allah. जब तक दुकानदार कसम ना खा रहे गाहक को अतबार ही नहीं आता तो अल्लाह ने कसम खाकर फरमाया कि ये जो जैतून और अंजीर है इसके अंदर बेशुमार फायदे छुपे हुए हम कहते हैं जी घुटनों में दर्द है ये हो गया वो हो गया फलां हो गया फलां दवाई खा ली और जैतून नहीं इस्तेमाल किए अंजीर के करीब नहीं गए रेडियो पे भरी होती है अंजीरें लेकिन चूंकि पता नहीं तिब नबी पढ़ी नहीं तो नबी का इलम नहीं हजूर के लाइफ स्टाइल का नहीं पता सिर्फ इतना ही पता है कि हजूर की नाते पढ़नी या पैसे लुटाने तो ये बताना चाहिए हमारे को हमारे स्कॉलर्स को हमारे अहल इलम को हिम्र महराब मस्जिदें हमारी खामोश है तो हमें तो लगा दिया ट्यूनों के ऊपर हमें तो लगा दिया हेकों के ऊपर मौलवी साहब हेक लगाए और पैसे फेंकने शुरू कर दो खुदा रहा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इल्म मोमन की गुमशुदा मिरास है जहां से मिले ले लो हासिल करो खा हाँ तुम्हें चीन जाना पड़े उतलो इल्मा वलो कान उतलो इल्मा महदी मां की गोद से लेकर की लहर ले तक इल्म इल्म हासिल करो वो कब हमने इल्म मरने से हो पढ़ाया हूं। सुल्तान बाबूते हैं कि जो गफलत में टाइम गुजर गया वो अलिया उसे इस्लाम में शुमार नहीं करते अगाही के साथ जिंदा रहो अवेयरनेस के साथ तो हमारा जो ताल्लुक है वो ऐसी हस्ती के साथ है जो एक लाख चौबीस हजार अंबिया में से किसी को ये रुतबा नसीब नहीं हुआ क्या आपको अल्लाह ने अरशे मोल्ला पर बुलाया मैराज करवाई वन टू वन मुलाकात हुई नबी सारी जिंदगी तो था था, ये नहीं कहा मुझे जल्बा दिखा हजूर अपनी बेनियाजी में आराम फरमा है अल्लाह को शौक हुआ की मैंने हजूर का दीदार करना जब्राही को भेजा और आकर आपके कदमों को बोसी करना सुन्नत है मुबारक को गुस्सा दिया अपने नुरानी होटो से हजूर बेदार हो गए तो अर्ज किया कि दीदार करना चाहते Allah, क्या, है। क्या है की अल्लाह के दीदार की तलब है और आगे से जवाब आ रहा है लंतरानी और इधर कहा नहीं है कि मुझे तलब है अल्लाह को जो है वो जोश पैदा हुआ हिजर फिराक तो खैर अपनी जिंदगियों के अंदर बदलाव लाए ये पांच छह फुट का डब्बा हजरत इंसान ये कोई मामूली चीज नहीं है अल इंसान और सिर ही वाला सिर जो हूँ अल्लाह फरमाता है इंसान मेरा राज है मैं उसका राज हूँ चौदह तबक दिले दे अंदर तंबू वांगन ताने

वो बने दादा गंज बख्श मजहर नूरे जुनेदादी बागिज बस्तानी मुजदानी बहाबीन जिक्रिया लाल हजारों नाम नाम लेते रहे रात खत्म हो जाए लेकिन उनकी बातें उनके किताबें हिस्ट्री भरी पड़ी है मगर उनके नक्शे कदम पर हमने कब चलना है इसी जिंदगी ये चार रोजा जिंदगी इसके अंदर अल्लाह से दुआएं मांगते हैं अल्लाह मुझे शफा अता फरमा या अल्लाह मुझे मकान अता फरमा मुझे प्लाट अता फरमा मुझे जो है शादी अता फरमा मुझे बच्चे अता फरमा इतना कुछ मांगते हैं तो ये भी मांगा करो कि या मुझे अपनी भलायत अता फरमा ये रिवाज ही नहीं है हमारे मम्बरों में हमें तसव्वुफ फता फरमा नूर मारफत अता फरमा अरफा ज़ाता फरमा अल्लाह हमारे अंदर के रास्तों को खोल दे आमीण, आमीण, हमारी रूह के ऊपर जो सत्तर हजार पर्दे पड़े हुए हैं उनको उठा दे तो ये हजाबात कब दूर होने नहीं स्टार्ट करेंगे तो बात बनेगी बच्चों को हम कहते हैं कि आगे से आगे तरक्की करें मैट्रिक से बाद एफ कर ले एफ के बाद बी ए कर ले एम कर ले एम कर, कर ले पी कर ले और खुद वहीं खड़े हैं नर्सरी पर आगे तरक्की करने की कोशिश करें हर सांस ले जो हमारा आ रहा है ये हमें मौत के करीब ले जा रहा है तो हर आने वाला दिन सुबह जब उठे तो ये सोचे कि ये दाल सब्जी आटा मिर्च मसाला ये जिंदगी नहीं है ये तुम नहीं भी होगे तो ये चलता रहेगा निज़ाम अगर ये मसाइल हैं साथ साथ ही है सारा कुछ सारे नबियों बलियों के साथ रहा है कोई अनोखा नहीं है ये काम सुबह दोपहर शाम यही था सारा के सबके साथ नबियों ने पैगम्बरों ने काम किए कारोबार किए जॉब किए साम भी काम करते थे रसूल पाक पाकल्ला तजारत करते थे वो मुल्क शाम तक लेके जाते थे माल सैदीजतुलकुबरा का सेल्स मैनेजर बन के जाते थे ना तो फिर जब हासिल कर लेते थे प्रॉफिट तो क्या करते थे क्या बताती है सीरत वो गरीबों यतीमों मस्किनों में तकसीम फरमा देते थे दीन यात तो हमें यही बता रही है, जो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं Allah. तो आज सब लगे हुए हैं तजारत करने पर पैसा कमाने पर प्रॉफिट लेने पर और जब हासिल हो जाता है पैसा फिर अगला सबक भूल जाता है अब क्या करना है अब याद करो ना रसूल क्या करना है जोर से जो है वो हमें क्या सबक मिलता है तो कोशिश जारी रखें ट्राई ट्राई अगेन बार बार हरकत में बरकत है और जब नमाज पढ़े तो एक काम किया करें कि बावजू होकर आंखें बंद करके बैठ जाए ग्यारह दफ़ाश्री पड़े और ये तस्वर करें कि आसमान से अल्लाह के नूर की बारिश हो रही है आगा। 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 और वो नूर हमारे कल्ब में जाके जजब हो रहा है तो उसके बाद फिर बिल्कुल रिलैक्सेशन के साथ तसली के साथ उठे खड़े हों और फिर नमाज शुरू करें मगर होता क्या भागे भागे आए और पढ़ी नमाज और जूता पहनका और फेंका रोक गया बाहर को कभी होगी नमाज टकरे मारने का नाम नमाज नहीं नमाज एक प्रोसेस है एक तरीका है बंदे का अल्लाह से हम कलाम होने का बंदे और अल्लाह के दरमियान राजो राजज करने का तो ये पांच दफ़ा दिन में फ़र्ज है दुनिया को कट ऑफ करना दुनिया से डिस्कनेक्ट होना दिन में कितनी दफ़ा फ़र्ज है कम से कम पांच दफ़ा और औरिया कराम हर लम्हा जो है वो इसके अंदर मसरूफ़ रहते थे दुनियादारों का एक महीने का रमजान होता है अल्लाह वालों का बारह महीनों का रमजान था। हर वक्त रोजे की हालत में रहते थे से आज़म, साल ईशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ी बार, तो फिर उनके नाम क्यों ना जिंदा हूं अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते है बंदा बनना है खुदा का तो गदा बन उनका जो फकीरों को शहनशाह बना देते हैं, तो उनके भी नाम भी जिंदा उनके काम भी जिंदा उनके मज़ारात भी जिंदा वहाँ पर कशा कशा दुनिया जा रही है फैज पा रही है सोने के दरवाजे उनके पैरों में लगे दूध की नहरें उनके पैरों से जारी हैं, क्या ख्याल है अभी पिछले दिनों दादा साहब का उर्स हुआ मैं टीवी पे देख रहा था और सुना था कि वहाँ दूध की नहरें उनके कदमों ऐसी जारी दूध की सबीले लगती है ना और ट्रकों की ट्रक्लों लाइने लगी होती है जहाँ से दूध उतरना होता है तो ये क्या है ये अल्लाह अपना वादा पूरा फरमा रहा है वला तो मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारी चर्चा करूंगा तुम्हारे डंके बजाऊंगा फैज मैं दूंगा नाम तुम्हारा होगा क्योंकि तुमने मुझे राजी किया मैं अल्लाह हूँ मुझे आता है वादा पूरा करना मुझे करोड़ों साल हो गए ये कायनात चलाते हुए तो ये जिंदगी जो है यही उनके पास थी औलिया कामिलीन के पास यही सुबह दोपहर शाम दो हाथ दो पाँव दो कान दो आंखें एक दिमाग यही हमारे पास है फर्क क्या है फर्क सोच का है हम घटिया सोच से निकल कर आला सोच की तरफ जाए दरबार आलिया हजूर मलंगी बाबा औलिया में गुजिश्ता बारह सालों से दरस रूहानियत का सिलसिला जारी है और हजारों लोग उसमें शामिल हो चुके हैं आते हैं लोगों ने फैज़ हासिल किया तालीम ली तरबियत ली कामयाबियों से जिंदगी गुजार रहे हैं तो आप जमेरात को अगर वक्त निकाल सकें अपनी मसरूफ जिंदगी में से तो आपको भी फायदा होगा ये दुनिया के बखेड़े ख़त्म नहीं होते ये बंदे को मार के खत्म होते तो इससे पहले पहले फैसला करें पैसा भी कमाएं, दुनिया को भी टाइम दें सारा कुछ करें मगर दो घंटे अल्लाह को भी दे दें अल्लाह ने हमें चौबीस घंटे दिए हम उसमें से दो घंटे अल्लाह को नहीं देते और बाकी बाईस घंटे जो हैं वो जो मर्जी करते रहें दुनिया के कामों में तो ये जो है ना परेशानियाँ टेंशनें, अजियतें बीमारियाँ जो लगती हैं इसकी सबसे बड़ी रीज़न जो है ये रूहानियत से दूरी है ये पॉइंट नोट कर लें जिसमानी बीमारियां लगने की सबसे बड़ी रीजन क्या है से दीन से दूरी रूहानियत से दूरी इतना खूबसूरत हमें दीन मिला जो दिन में पंद्रह दफा मुंह तुड़वाता है एक नमाज में वजू करें तो कितने दफा मुंह पे डालते पानी और पांच नमाजों में पंद्रह दफा तो जो दीन पंद्रह दफा मुंह तुलवाए उस मुंह पे अल्लाह का नूर ना आए तो क्या है तो अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए ये चंद बातें आपके गोश गुजार की रात के इस पहर अल्लाह रसूल की मोहब्बत में आप लोगों का बैठना इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि ज़मीन जो है ये अभी खाली और बंजर नहीं हुई अहले दिल अहले मोहब्बत मौजूद हैं तो हम सब इस मिशन मोहम्मदिया का हिस्सा हैं सब ने मिलकर कोशिश करनी है फिर ही माशरे की सलाह होगी अपने भी करनी है दूसरों को भी पैगाम था कि चराग से चराग रोशन होते चले जाए और महाराज है ये का बन जाए जन्नत नुमाशरा बना कर देकर गए थे रसूल पाक उसको खराब हमने किया बाद में तो अल्लाह ताला हम सबको अमल की तोफ़ी फरमाए बहुत शुक्रिया असल